वर्सेस फिश। आज हम लोग बहुत दिनों के बाद शिरवल आए हैं फिशिंग के लिए। तो आज हम लोग सिर्फ वरडोले पकड़ने के लिए आए, जो मच्छी पानी के ऊपर ही तैरता है, उसको पकड़ने के लिए। तो हमारे राहुल भाई ने हमको टेक्निक बताया किस तरह से उसे पकड़ते हैं और किस तरह से उसका गल बांधते हैं, और ये सब बताया हमको। तो आज हम लोग देखेंगे क्या लगता है क्या नहीं होता है, बताते हैं। वरडोले पकड़ने के लिए बहुत ही आसान तरीका है। वरडोले पकड़ने के लिए हम लोग को उसका बस सेटअप थोड़ा सा चेंज करना होता है। हम लोग को जो तिरंडा फ्लोट जो हम लोग यूज़ करते हैं, उसके और गल के बीच में, गल का जो गुच्चा लगाते हैं हम लोग, उसके बीच में 4 इंच का ही डिस्टेंस होना चाहिए। तो हम लोग को उस तरीके से बनाना होता है, क्योंकि हम लोग को जो अपना तिरंडा है ज़्यादा अंदर जाए नहीं, और अपना गल जो है ज़्यादा अंदर जाए नहीं, क्योंकि मछली जो है पानी के ऊपर तैरता है। तो इस तरह का से बनाएं ताकि अपना जो ये है गल है वो पानी के ऊपर ही रहे और जल्दी से मछली कैच कर सके उसको, वरडोला जो है। और बेट के लिए हम लोग को बस ये यूज़ करना है कि नरम पाव सबसे बेस्ट है। छोटा छोटा पीस लगाना पड़ता है, छोटी गल यूज़ करना है, और बस इतना ही कोशिश करना है कि वरडोले का झुंड अगर हम लोग को दिख जाता है तो हम लोग को वहाँ पे खड़े रह के नहीं करना है। जितना हो सके हम लोग वहाँ पे बैठ के खेलना है, क्योंकि हम लोग खड़े रहेंगे तो मछली चला जाता है वहाँ से। कितना प्रेशर लगा दिया छोटी तो इसलिए हम लोग को वहाँ पे बैठ के ही करना है। हम लोग लमडोर पे भी खेल सकते हैं, रॉड पे खेलते हो सबसे बेस्ट है रॉड पे खेलने के लिए, क्योंकि बहुत आसानी होती है फेंकने के लिए और मछली निकालने के लिए। यही एक तरीका है उसके लिए पकड़ने के लिए, वरडोले पकड़ने के लिए। क्योंकि आप जब भी शिरवल जाओगे बड़े मछली के लिए, अगर मछली नहीं लगता है तो आप वरडोले लेकर ही आ सकते हो। वहाँ से वरडोले मिलता ही है, बस आपको उसका झुंड देखना पड़ता है कि कहाँ पे है कहाँ नहीं है।
राहुल भाई का बहुत बहुत थैंक यू बोलूँगा कि हम लोग को सारे टेक्निक्स और बेट बताया और मछली पकड़ के भी बताई। तो थैंक यू वेरी मच राहुल भाई।